बुरेवाला ट्रैफिक पुलिस ने शहर में गफलत और लापरवाही से ट्रैक्टर ट्रालियां चलाने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए 18 ट्रैक्टर ट्राली ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए हैं, जबकि रेत, ईंटों और मिट्टी से भरी मुतअद्दिद ट्रैक्टर ट्रालियां कब्जे में लेकर मुख्तलिफ थानों में बंद कर दी गई हैं। डीएसपी ट्रैफिक पुलिस जफर कुर्दूस की हदायत पर इंचार्ज सर्किल ट्रैफिक पुलिस बुरेवाला मोहम्मद नासिर के मुताबिक कार्रवाई के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैक्टर ट्रालियों को रोका गया, जहां मुतअद्दिद ड्राइवर ड्राइविंग लाइसेंस और गाड़ियों के मुतल्लिका कागजात पेश न कर सके। कई ट्रैक्टर ट्रालियां हिफाजती तरपाल के बगैर रेत, ईंटें और मिट्टी ले जा रही थी, जबकि उन्हें इंतहाई तेज रफ्तारी और गफलत से चलाया जा रहा था, जिससे शहरियों की जानो माल को शदीद खतरात लायक थे। कैमरा टीम के साथ मुबशर नुर चदड़, PNA न्यूज़ डिजिटल।